बहुत दिनों से गर्मी ज़ोरों पे थी, कहीं रेल फैनिंग करने के लिए निकले नहीं थे। तो अल्लाह ने बारिश रात से लगी हुई है, तो अल्लाह पाक की रहमत, और मौसम बहुत ठंडा और अच्छा सुहाना हो गया। तो चले आज कहीं निकलते हैं, आज संडे भी है, तो कहीं रेल फैनिंग करते हैं, मौसम का फ़ायदा उठा। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त मौसम, बारिश हो रही है, शुरू हो गई है। और हम बस स्टॉप पे मेट्रो के खड़े हुए, जैसे ही गाड़ी आती है तो अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं।
दोस्तों टिकट हमने ले लिया है। तो आज बड़े एक मज़े की बात आपको मैं बताऊं। मैंने सफ़र करना है रावलपिंडी पैसेंजर 267 से पिंडी से गोलड़े। पहली बात तो इनके पास गोलड़े का टिकट ही नहीं, और उसके बाद इन्होंने जो मुझे पिंडी से टिकट दिया है वो उस्मान खटर 110 रुपये लिखे हुए हैं। 120 जो है इन्होंने मुझसे चार्ज किए। तो मैंने उस टाइम 120 दे दिए उनको, ठीक है। तो टिकट लेके जब मैं काउंट लाइन से बाहर निकला तो मैंने देखा तो 110 लिखा हुआ है। तो मैंने जब उनको कहा, मैंने कहा भाईजान आपने मुझसे 120 का तकाजा किया है, 120 लिए और टिकट पे 110 लिखा हुआ है। कहता जी मैंने तो आपसे 110 लिए। मैं कहा यार मैंने आपको 120 दिए। ये हालत है पाकिस्तान रेलवे की, मुंह के ऊपर मुकर जाने वाले। तो अब मैं वो काफ़ी लाइन थी, लोग भी परेशान। अब मैंने 10 रुपये के ऊपर मैं उससे क्या बहस करूं, मुझे शर्म आ रही थी मगर वो काउंटर वाले को नहीं आ रही है। खुदारा इस चीज़ को देखा जाए, पाकिस्तान रेलवे, ये बाज़ों का छोटी छोटी चीज़ें होती हैं तो, और होती भी बड़ी पॉइंट की बातें, अफसोस है। अस्सलामुअलैकुम, मैं आपका दोस्त, आपका भाई हैदर खोसो अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों काफ़ी दिनों से गर्मी इंतहा की पड़ रही थी और कुछ मसरूफियात की वजह से जॉब से छुट्टी भी नहीं मिल रही थी। इस वजह से कोई व्लॉग, कोई वीडियो नहीं बना सके। तो अल्लाह का करम है, शुक्र है मालिक का, उस ज़ात का, जो कल से बारिश हुई है, रात को भी बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई है। तो उसका मौका उठाते हुए आज हम निकले हैं, सफ़र करेंगे 267 रावलपिंडी पैसेंजर, जो शॉर्ट जर्नी होगा पिंडी से गोलड़ा। ब्रेक आता है तो फिर उसमें सफ़र करते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगेगी, साथ रहिएगा। पिंडी पैसेंजर का रेक आ गया 267, प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे प्लेस होगा। BH-20 8310 पिंडी पैसेंजर को 267 को लीड करेगा।
रावलपिंडी से हवेलियाँ तक। व्हील स्लिप कर रहे हैं जी। टिकट क्या कितने 8-10 हो गए, निकल रहे हैं पिंडी स्टेशन से। इस टाइम हम वॉशिंग लाइन क्रॉस कर रहे हैं। सामने वॉशिंग लाइन है, ग्रीन लाइन का रैक खड़ा हुआ है। ये 620 की ज़बरदस्त चेकिंग साउंड।
8:30 जी गोलड़े शरीफ पहुंच गए। बहुत ही खूबसूरत स्टेशन है, तारीख़ी म्यूज़ियम भी है। यहाँ थोड़ी देर हम रेल फैनिंग करेंगे इंशाल्लाह, नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे। अब तक के लिए इस वीडियो का इख्तिताम करते हैं गोलड़े शरीफ जंक्शन पर। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जियो जियो जनाब, हमारे दोस्त प्यारे असद भाई भी मौजूद हैं, उनसे मुलाकात करते हैं। जनाब जनाब ये एक चीज़ है, नाश्ता लाए यार हाथ धो गए। नाश्ता जब बैग में पड़ा हुआ है, सब्रुन जमीलुन बर्दाश्तुन 2 अंडे और तुन 2 अंडे फोड़ तो इंशाल्लाह। ओके, आपकी गाड़ी निकल ले, फिर बैठ के तोड़ते हैं नाश्ता। ओके ओके।